अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और फार्मर। आज का हमारा मौजू है पोल्ट्री फार्मिंग। पोल्ट्री फार्मिंग में हम सबसे पहले बात करेंगे कि पोल्ट्री है क्या। पोल्ट्री में यह है कि आप किसी भी परिंदे को उसकी फार्मिंग करें और उसको ग्रो करें और उससे अंडे और गोश्त हासिल करें जिसको इंसान इस्तेमाल कर सके। जनरली हमारे यहाँ जो कंसेप्ट है कि हम सिर्फ़ चिकन को या आम जो हमारे यहाँ मुर्गियाँ हैं इनको ही पोल्ट्री कहते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। पोल्ट्री में बहुत सारे दूसरे परिंदे भी शामिल हैं, जैसा कि बटेर, शतरमुर्ग, बतखें, फेजेंट, कबूतर। पोल्ट्री फार्मिंग में हम सबसे पहले जो हमारे मेजर क्लासेस हैं पाकिस्तान में उसकी बात करेंगे। इसमें एक है हमारी दही मुर्गबानी, दूसरा है हमारा कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग, तीसरा है हमारे नॉन चिकन मुर्गियों के अलावा जो दूसरे परिंदे हैं जैसा कि बतख, ऑस्ट्रिच, फेजेंट या गिनी फॉल जिसको आमतौर पे चीनी कहते हैं या दूसरे परिंदे। अज़ीज़ तलबा, जो दही मुर्गबानी है इसमें आम तौर पे छोटे फ्लॉक्स में घरों में रखा जाता है। 5 से लेके 10, 15, 20, कुछ लोग 100 तक भी रखते हैं। इसमें आम तौर पे ये होता है कि हम मुर्गे और मुर्गियाँ इकट्ठे रखते हैं और कोई ख़ास किस्म की इसमें नस्ल शामिल नहीं। लेकिन जो हमारी लोकल जो हमारी नस्लें हैं उसमें देसी है, उसमें लालपुर सिल्वर ब्लैक है, इसके अलावा दूसरी गोल्डन और मिस्री भी शामिल हैं। और हमारा एक ख़ास किस्म का परिंदा जिसको हम असील कहते हैं वो बड़ी अहमियत का हमल है। दही मुर्गबानी में हम परिंदों को घरों में रखते हैं और उनकी जो फीड होती है वो मोस्टली जो आपकी खाने की अशिया हैं, वो सब्ज़ी के रेजिड्यू हैं या घर में कोई भी चीज़ बची हुई है उसको हम डालते हैं, या कभी कभार कुछ ग्रेन, गंदम या दूसरी चीज़ें हम डाल देते हैं। आम तौर पे जब हम छोटे चूज़े को रखते हैं और ये 20 से लेके 23 हफ्तों की उम्र में अंडे देने शुरू करते हैं और इनको जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं गोश्त और अंडों के लिए इस्तेमाल करते हैं और इनको देसी अंडा कहते हैं, जिसका इंटरनेशनल मार्केट में हम इसको ऑर्गेनिक पोल्ट्री का भी कह सकते हैं। और 20-23 हफ्तों में जब ये अंडे देना शुरू करते हैं और अंडों की देने की मिकदार भी कमर्शियल पोल्ट्री की निस्बत कम होती है। मोस्टली हम इनको अंडों को खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आप इनको हैचिंग करवाना चाहें या इन अंडों से बच्चे निकलवाना चाहें तो आपके लिए एक ब्रूडी हैन या जिसको हम कुड़क मुर्गी कहते हैं उसको लेते हैं और उनके अंडे उनके नीचे रखते हैं। 21 दिनों में ये वहाँ से अंडे हैच करते हैं। और ये एक हमारा छोटा सा कंपोनेंट है दही मुर्गबानी का, और इसकी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हमारे मुल्क में मौजूद है जो कि गुर्बत ख़त्म करने में एक रोल प्ले कर रही है। इसी तरह दूसरी है कमर्शियल पोल्ट्री। अज़ीज़ तलबा, कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग के बहुत सारे कंपोनेंट हैं, जिसमें ब्रायलर फार्मिंग एक बड़ा स्पेशलाइज्ड फील्ड है, लेयर फार्मिंग, ब्रीडर फार्मिंग जिसको हम पेरेंट फार्मिंग कहते हैं। इसमें पेरेंट में ब्रीडर्स शामिल हैं और जीपी शामिल हैं। जीपी और ब्रीडर इस 2 किस्म के होते हैं। एक ब्रायलर जो ब्रायलर के माँ बाप या इसके नाना और दादा हैं, इसी तरह लेयर ब्रीडर जो कि लेयर के नाना और दादा, इनको हम कहते हैं। और इस तरह दूसरे जो कंपोनेंट है इसमें हमारा इंक्यूबेशन है, हैची है, जिसमें हम फर्टाइल अंडे लेते हैं और उसकी हैचिंग करते हैं। इस तरह प्रोसेसिंग का बड़ा ही ख़ास कंपोनेंट है। अब इसके अलावा जो तीसरा है उसमें है नॉन चिकन पोल्ट्री। नॉन चिकन पोल्ट्री में जो हमारे मुल्क में जो ज़्यादा पॉपुलर है, इसमें सबसे ज़्यादा बतखबानी है। बतखबानी जो एक दही मुर्गबानी है उसका 1% हिस्सा है और पाकिस्तान में तकरीबन 52 लाख बतखें मौजूद हैं जिनसे लोग अंडे और उनका गोश्त लेते हैं और उनको मुख्तलिफ़ जगह पे इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह शतरमुर्ग फार्मिंग है, कुछ लोग कबूतरों की फार्मिंग भी करते हैं। गिनी फॉल जिसको चीनी कहते हैं उसकी फार्मिंग भी होती है। इसके अलावा टर्की फार्मिंग का भी रिवाज बढ़ रहा है और आज भी मुख्तलिफ़ इलाक़ों में है। सबसे पहले हम जो कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग है उसमें हम ब्रायलर फार्मिंग की बात करेंगे। ब्रायलर में जो उसका
60 सादुरानियाँ हैं, ये 35 से 42 दिन में 1.5 किलो से लेके 2 किलो तक वज़न देता है और इसमें तकरीबन ये 3 से 4 किलो फीड खाता है, जिससे इसकी 2 FCR होती है जो कि ख़ास एक कंपोनेंट है। इसमें हम ब्रायलर में हम इसको ख़ास किस्म की स्पेशलाइज खुराक देते हैं और मुख्तलिफ़ स्टेज पे इसकी जो न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट है वो मुख्तलिफ़ हैं। और सबसे पहले आप एक दिन का मार्केट से चूज़ा लेते हैं ब्रायलर के लिए, उसको शेड में रखते हैं, उसकी ब्रूडिंग करते हैं। ब्रूडिंग मोस्टली 1 से 2 हफ्ते तक होती है, जिसमें हम मसनूई हीट देते हैं और इसमें हम इसको मेडिसिन भी देते हैं और वैक्सीन का एक ख़ास स्केड्यूल है, जिसमें ख़ास तौर पे रानीखेत और गंभोरों की वैक्सीन हम इसको देते हैं। और दूसरी बीमारियों का भी ख्याल रखा जाता है जो कि मौसमी लिहाज से वहाँ पे पाई जाती हैं। और जब ये चूज़ा तैयार होता है 35 से 45 दिन, उसको हम इसको कैचिंग कहते हैं और उसके बाद इसको हम इंसान के लिए या तो इसको अपने खाने के लिए इस्तेमाल कर देते हैं या इसकी प्रोसेसिंग कर देते हैं कि इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ाई जा सके, इसको एक्सपोर्ट कर सकें या इसको कुछ दिनों के बाद इस्तेमाल कर सकें या इसकी मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट इस्तेमाल कर सकें, जैसा कि आपने ड्रम स्टिक है और दूसरी बहुत सारी प्रोडक्ट तरह। और इसको फिर ग्रोइंग पीरियड आ जाता है जो कि हम 16 हफ्ते तक करते हैं। 16 हफ्तों से ये अंडे देने शुरू कर देते हैं और 1 साल तक देते हैं और 1 साल में तकरीबन एक मुर्गी से आप 250 से 300 अंडे ले सकते हैं। ब्रायलर के अंडे ले सकते हैं और या लेयर के अंडे ले सकते हैं। जो ब्रीडर है, आपको बताया कि इसमें ब्रायलर ब्रीडर है, लेयर ब्रीडर है। और जो चूज़े हैचरी में हम रखते हैं और उससे 21 दिन में बच्चे निकलते हैं और वो मार्केट में अवेलेबल हैं, जो कि इससे पहले हम जिक्र कर चुके हैं कि ब्रायलर फार्मिंग और लेयर फार्मिंग। इसी तरह कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग में जो हमारा चौथा ख़ास एक इंडस्ट्री का कंपोनेंट है वो हमारी हैचरी इंडस्ट्री है। हैचरी बहुत बड़ा कंपोनेंट है और सारी इंडस्ट्री का दारोमदार इसी पे होता है कि आप जो उनके माँ बाप या नाना दादा हैं, पेरेंट्स हैं, उनके अंडे लेते हैं फर्टाइल और उनको अच्छी तरह महफूज करते हैं 3 दिन के लिए। और फिर महफूज करने के लिए अब ज़रूरी है कि आप उस कमरे का दर्जा हरारत 14 से 16 डिग्री रखें और 3 दिन के लिए वहाँ पे स्टोर करें। उसके बाद आप मुख्तलिफ़ बड़ी हैचरियों में इनको सेट कर देते हैं। और हैचरी में 2 कंपोनेंट है, एक सेटर है और एक हैचर है। सेटर में आप अंडे 18 दिन के लिए रखते हैं, वहाँ ख़ास किस्म का दर्जा हरारत और नमी मुहैया की जाती है और उसको दिन में 4 से 5 दफ़ा टर्निंग दी जा सकती है 45 एंगल पे और दूसरी चीज़ों का भी ख्याल रखा जाता है। 18 दिन के बाद हम उसको हैचर में शिफ्ट कर देते हैं, जहाँ से वो अपने शेल को तोड़ के बाहर आते हैं और एक सेहतमंद चूज़ा हमारे लिए अवेलेबल होता है। तो ये एक छोटा सा हैचरी का कंपोनेंट है। उसके बाद हैचरी में ये हमारे लिए एक ट्रांसपोर्ट होती है मुख्तलिफ़ शहरों में ये हैचरी के चूज़े। तो ये एक हैचरी इंडस्ट्री बड़ा ख़ास कंपोनेंट है और इंडस्ट्री इसी पे डिपेंड करती है। इसके बाद हमारा एक बड़ा ही स्पेशलाइज्ड इंडस्ट्री का कंपोनेंट है, वो है प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग ये है कि हम जो हमारे ब्रायलर तैयार होते हैं हम उनको अपने प्रोसेसिंग प्लांट में ले जाते हैं। प्रोसेसिंग प्लांट मुख्तलिफ़ कैपेसिटी के होते हैं और प्रोसेसिंग प्लांट में हम ब्रायलर को ज़िबा करते हैं और इनको मुख्तलिफ़ फ्रोज़न चिकन पैदा करते हैं ताकि उसको मुख्तलिफ़ जगह पे और मुख्तलिफ़ औकात में तकसीम हो सके। के अलावा हम प्रोसेसिंग में बहुत सारी बाई प्रोडक्ट भी बनाते हैं, जैसे कि वैल्यू एडिशन है, जैसा कि आप ड्रम स्टिक है और उस तरह दूसरी बहुत सारी चीज़ें। अच्छा, तीसरा जो हमारा मेजर और स्पेशलाइज कंपोनेंट है वो है नॉन चिकन पोल्ट्री। नॉन चिकन पोल्ट्री में हम पहले बात करेंगे कि बतखबानी क्या है। बतखबानी में मोस्टली हम जो रखते हैं वो ड्यूल किस्म की ब्रीड रखते हैं और हमारे यहाँ बहुत सारी पाकिस्तान में तकरीबन 35 ब्रीड अवेलेबल हैं जिसके आप उसकी फार्मिंग कर सकते हैं। बतखबानी के लिए ज़रूरी है कि आपके साथ एक पानी का तालाब हो, उसमें आप रख सकें, या आप इसको चावलों के खेत के साथ भी पाल सकते हैं। इसी तरह इसके आप एक दिन का अंडा लेते हैं, उसकी ब्रूडिंग करते हैं और ब्रूडिंग रखने के बाद उसको 22 हफ्तों तक इसकी पालते हैं, फिर ये अंडा देना शुरू कर देते हैं। इसी तरह इसका आप अंडे यूज़ कर सकते हैं और इसका गोश्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ जो दूसरा इसमें नॉन चिकन में आता है वो बटेर फार्मिंग है। बटेर फार्मिंग को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, लोग इसका गोश्त बड़े शौक़ से इस्तेमाल करते हैं क्योंकि कास्टली है, इसलिए इसकी प्रोडक्शन थोड़ी सी डिफरेंट सी है। ये छोटा है
इसलिए इसकी मोर्टेलिटी रेट, इसमें पालने में, फार्मिंग में ज़्यादा मसाइल हैं। तो इसकी फार्मिंग हमारे यहाँ लाहौर और उसके पेरीफेरी में बहुत ज़्यादा है। होटलों में ये एक ख़ास आइटम है और ये तकरीबन अपने 32-35 दिन पे अंडे देना शुरू कर देता है, और जिसकी वजह से इसकी जो लाइफ साइकिल है प्रोडक्शन का वो बड़ा शार्ट है। आप इसको बहुत जल्दी दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा इससे मैनिपुलेट कर सकते हैं अगर आप इसके माँ बाप से बच्चे ज़्यादा लेना चाहें, और गोश्त से ज़्यादा आप इसको पाल सकते हैं। और जो आपका ये मैच्योर जो 35 से 40 दिन में ये आपका जो एक बटेर होता है, इसका वज़न 150 से 200 ग्राम होता है। इसी तरह हमारे यहाँ शतरमुर्ग फार्मिंग है। शतरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा है। इसको हम मोस्टली एक 9 माह के लिए रखते हैं अगर आपने इसको गोश्त के लिए पालना है, और उसके बाद इसको स्लाटर कर लेते हैं। गोश्त इसका इंसान के खाने के लिए इस्तेमाल होता है और इसकी स्किन जूते बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। लेकिन अगर आपने इसको ब्रीडर पर्पज़ के लिए रखना है तो फिर आप इसको 2 साल के लिए रखेंगे, उसके बाद ये अंडा देना शुरू करते हैं और 30 साल तक ये अंडे देते हैं। अज़ीज़ तुलबा, हम मेजर कंपोनेंट पे बात कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे पोल्ट्री फार्मिंग सिस्टम। पोल्ट्री फार्मिंग सिस्टम कितने हैं और ये कौन कौन से हमारे फार्मर्स के लिए मुमकिन है। इसमें जो हमारे यहाँ फार्मिंग जो सिस्टम है, इसमें 3 तरह के होते हैं। एक ओपन हाउसेस होते हैं, जिसमें आप नॉर्मली गाँव में देखते हैं कि ओपन हाउस है, शेड बना हुआ है, उसकी साइडों पे जालियाँ लगी हुई हैं, उसको ओपन हाउस कहते हैं। इसमें हम ब्रायलर और लेयर मोस्टली डालते हैं। दही मुर्गबानी जो लोग करते हैं ज़्यादा में, वो भी आजकल इसको देसी अंडे सेल करने के लिए इसका ज़्यादा तादाद में इसमें रखते हैं। और इस फार्मिंग में इन्वेस्टमेंट बहुत कम है, लेकिन इसमें जो मसाइल हैं वो सख्त सर्दियों और सख्त गर्मियों में आते हैं। क्योंकि जब सख्त गर्मियाँ होती हैं तो आपके लिए जो दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा होता है, जो कि परिंदों के लिए फिजिबल नहीं है, तो आपके लिए वो टेम्परेचर कम करना मुश्किल होता है। आपको फैंस लगाने पड़ते हैं, जो कि आपकी इजाफी ख़र्चा बनता है। उससे बर्ड के स्ट्रेस आती है, मोर्टेलिटी बढ़ती है और आपका जो प्रोडक्शन है वो कम होती है। दूसरी किस्म जो है वो सेमी इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस है। सेमी इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस में हम ये करते हैं कि जो हमारा ओपन हाउस है उसकी एक तरफ हम जो बड़े फ़ैन लगाते हैं और दूसरी तरफ हम इसमें पैड्स लगाते हैं, और उसके चारों तरफ हम पॉलीथीन शील्ड लगा देते हैं, जिसकी वजह से हम इसका इन्वायरमेंट कंट्रोल कर सकते हैं। और उस सेमी इन्वायरमेंटल कंट्रोल का फ़ायदा ये होता है कि हम सर्दियों में इसका टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं और गर्मियों में कम कर सकते हैं, जिससे जो आपके ब्रायलर हैं इसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा हो सकती है, आपकी FCR अच्छी आ सकती है और उसका वज़न अच्छा आ सकता है। इसी तरह तुलबा, हमारा जो तीसरा ख़ास किस्म का फार्मिंग सिस्टम है वो इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस है। तकरीबन हमारे कंट्री में 50 to 60% जो फार्मिंग है इस पे मुंतकिल हो चुकी है। इसमें जो सबसे छोटा फिजिबल यूनिट है वो 30,000 ब्रायलर का होता है, और ये इतना स्पेशलाइज होता है कि आपको पूरे यूनिट के लिए 2 बंदे दरकार होते हैं, एक टेक्नीशियन और एक आपको चौकीदार, क्योंकि बाकी सब चीज़ें इसमें ऑटोमेटिक होती हैं। लेकिन हमारे कंट्री में क्योंकि हम हर चीज़ों पे थोड़ा सा एडिशन करने के लिए, बाकी चीज़ों को बेहतर करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा लोग रख लेते हैं। अच्छा, इसमें क्या होता है कि आप एक ख़ास शेड की लंबाई और चौड़ाई रखते हैं। इसमें 40 फुट चौड़ाई होती है और 200 फुट लंबाई होती है, ये मिनिमम है। लंबाई आप इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन चौड़ाई आप इसमें नहीं कर सकते। बाकी इसमें आप जब लगाते हैं इस शेड में, इसमें फीडिंग चेन्स होती हैं, फीडिंग पाइप्स होते हैं, जिससे ऑटोमेटिकली फ़ीड आपको सर्व होती है। बाहर साइलो लगे होते हैं जो कि आपको पीछे सोर्स है फीड का। इसी तरह इसमें वाटरिंग लाइन होती हैं, उसमें वाटर निपल्स होते हैं। बर्ड्स आपके वाटर वहाँ से लेते हैं, निपल्स को दबाते हैं तो उससे उनकी चूँच में पानी आता है। वो भी एक ख़ास किस्म का इसमें मेथड है। और इसी तरह मुख्तलिफ़ जगह पे सेंसर्स लगे होते हैं, टेम्परेचर, नमी के, और वहाँ पे आप ये सारी चीज़ें कंट्रोल करते हैं। इनलेट्स हैं जिससे हवा अंदर आती है, और आपने से सारा चीज़ ऑटोमेटिकली। तलबा, ये इतना जदीद सिस्टम है कि अगर आप इसको कंप्यूटर के ज़रिए किसी दूसरे शहर से देखना चाहें या उससे वहाँ से कंट्रोल करना चाहें, तो आप इसमें कुछ अज़ाफ़ी इंस्ट्रूमेंटेशन या IT की हेल्प से आप ये भी कर सकते हैं कि आपका फार्म कराची में है और आप इस्लामाबाद से बैठ के इसको मॉनिटर कर सकें और वहाँ पे इसका टेम्परेचर या नमी को कंट्रोल कर सकें।
इसका फ़ायदा ये होता है कि जो ओपन हाउस है वहाँ पे हम ब्रायलर को 1 स्क्वायर फीट जगह देते हैं, यानी कि अगर 1000 स्क्वायर फीट जगह है तो आप 1000 ब्रायलर रख सकते हैं। लेकिन जबकि जो इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस हैं उसमें हम इसको 0.6 स्क्वायर फीट जगह देते हैं। उससे आपकी उसी में जो ब्रायलर पालने की तादाद है वो बढ़ जाती है और आप उसमें ज़्यादा ब्रायलर डाल सकते हैं, जिससे ज़्यादा गोश्त हासिल होता है। इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस में आप ब्रायलर को 32 से 35 दिन में तैयार करते हैं, जबकि आप इसका कंपैरिजन करें ओपन हाउस से तो वहाँ पे आपको 42 दिन में तैयार करना पड़ता है। और इसमें बीमारियों के जो चांस है वो भी कम होते हैं, क्योंकि आपने ख़ास दर्जा हरारत और एक ख़ास नमी दी हुई है। और ओपन हाउसेस में इसकी बीमारियों और जो दूसरे प्रॉब्लम है वो ज़्यादा आते हैं, क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर फ्लक्चुएट करता है, गर्मियों में ज़्यादा होता है और सर्दियों में कम होता है। तो इस तरह हमारे लिए जो बेस्ट सिस्टम है सबसे वो इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस है, लेकिन इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है। अज़ीज़ तलबा, अब हम सारे लेक्चर को समराइज़ करते हैं। हमने 3 सिस्टम की बात की है कि हमारे यहाँ 3 किस्म के पोल्ट्री सिस्टम है: ओपन हाउसेस, सेमी इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस और इन्वायरमेंटल कंट्रोल पोल्ट्री हाउसेस। इसी तरह नॉन चिकन पोल्ट्री है जिसमें ऑस्ट्रिच, डक, बटेर और बहुत सारे दूसरे परिंदे हैं। इसी तरह हमने दही मुर्गबानी की बात की है। और ये सारी ही जो इंडस्ट्री है ये बड़ी ही फ़ायदेमंद है और इसको एक आम फार्मर, एक आम तलबा इसको पार्ट टाइम या घर में इसको एज ए बिज़नेस शुरू कर सकता है। तो इसके साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। नेक्स्ट आपको नए मौजू के साथ हाज़िर होंगे।